अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखें। आज मैं बनाऊंगी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार का बेहतरीन हल। दवाओं की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप एक दफ़ा ये कहवा बनाकर पी कर देखें, ठीक हो जाएंगे बिल्कुल और दुआएं देंगे मुझे। 3 कप पानी लिया है, ये मैं 2 कप कहवा बनाऊंगी। 3 कप पानी लिया है, इसमें ये मिठी ली है और सूंड ली है। ये पंसारी की दुकान से मिल जाएगी आपको। ये डाला है, ये इलायची 2 डाली हैं, लौंग डाले हैं 4। ये 2 बंदों का कहवा है, 2 कप। 3 अदद ये थोम डाला है। इसको आपने खूब अच्छी तरह से पकाना है। इतना पकाएं कि 2 कप रह जाइए। ये देखिए कितना अच्छा कलर निकला है कहवे का, बहुत अच्छा ये बना है। मुझे तो फ़ौरन आराम आ गया था। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दवाओं की बजाय ये कहवा बनाएं, सेहत के लिए भी अच्छा है और आप ठीक भी हो जाएंगे बहुत जल्द। 1 कप से फ़र्क आपको नज़र आ जाएगा। ये देखिए अच्छी तरह से पकाना है इसको, 2 कप रह जाएं। इसमें बाद में पकाए के बाद कप में लेमन एक निचोड़ लेना है और शहद का 1 चम्मच डाला है, खालिस शहद है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।